हेलो हाय गाइस नमस्कार जय जगन्नाथ वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज ये गोटे स्पेशल स्वीट कॉर्न रेसिपीटा तो आपण मैंने देखिए कहतु यार नाटा कौन। तो यार नाटा जब जानवा चाहते यहाँ केमी बन सब डिटेल ये भिडियो अच्छे आप लास्ट पर्यटन देखते जानीपर। फास्ट मुझे कॉर्न को भल भाव गोटे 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 कर छड़ेबी। देखु गोटे मु छड़े सारी माने पूरा अधा करदे से देखो पड़ी से देन एठी आ गोटे अच्छे से आप देखिए भूली रखी छड़ौची। तो देखो एमती ही छड़ेबे गोटे गोटे करके हाथ में ही छड़ेले बेस्ट हम भल से पूरा भितर बाहर की आसीपर। आउ छुरी करदे से अधा अधा रही जाए। एटी मु कॉर्नफ्लावर आउ मसला सब गोले देछि। कौन कौन मसला सब गोले आपने जब जानवा चाहते मतलब कमेंट करूँ मुझे डिटेल कहीदेवी। देन तेल गरम हो गोटे ट्रायल करी पकई किंतु हाथ डाउट है हाथ मारिक देखुचे। देन एटी जो सब गोल रही भाभी ये छणारे मुझे छाणीदेवी किंतु सेमती पकड़े सब लाखी लाखी माने मिसिक रही अलग अलग हो रही से पकौदे सेपटे घाटुची कहीं से पकड़ घाटे कौन से हाथ में पकईदे एपटे घाटुची सब पूरा अलग अलग छाड़ी माने रे। तो देखो एमती ही आपन को यही प्रोसेस रे करें भल कहीं लाखी रहीगले से एत भी भल लगे। ठीक अच्छे ताकू भल से पूरा घाटुचे माने जमती से न लगी जाओ परस्पर ठीक न लाखी रही जातु। तो देखो एमती ही टिके टिके रेडनेस आसीगला आपन ताकू उठे ने। तो मैं आउ थे आपको देखा देखो एमती। तो एबे ताकू मैं छाणुचे छाणिकी गोटे पेपर रे रखिए कहीं ऑयलटा सी ऑब्जर्व करनब पेपरटा आ डायरेक्ट भी ऑयल खाइले भल नुह से पेपर पकई देती तले आ पेपरटा भी प्लेन रहा दरकार माने जो सीआई वाला रहिले सेटा भल नुह बेद पेट गले खराब देहपाई। तो ये मु पेरी पेरी मसला पकई देछि। पेरी पेरी मसला पकला पर जो क्रिस्पीनेस आ टेस्ट मस्त पूरा मस्त आ बढ़िया लगुला। तो आपन थरे घरे ट्राए करंतु बढ़िया लगे। आपण मैंने भी सब कहे जिते स्वीट कॉर्न आसो यही रेसिपीटा करने को आपंकर इच्छा हे। तो जदि भिडियो भल लगे देन लाइक शेयर सब्सक्राइब करदे। आ रही नमस्कार जय जगन्नाथ।